डॉक्टर साहब 1 महीने से ना खांसी ठीक नहीं हो रहा। किसकी है? जी 1 महीने से। आपकी है? जी जी। तो ऐसा करो ना, हाँ जी बोलो। अदरक का रस लेना, अदरक का रस। जी। अदरक का रस उसकी भाप लो, उससे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। और एक अच्छा। लहसुन की जो कली होती है ना, लहसुन की कली, उसको जी। ताकू सा लगाकर आग में भून लेना और उसको खा लेना। फिर 1 घंटे तक कुछ मत खाना, 1 घंटे तक कुछ ना, आधा घंटा तो कम से कम, वैसे तो 1 घंटा रुक जाना, उससे बहुत अच्छा हो। वो लहसुन को आप चबा चबा खा लेना, तो उससे धीरे धीरे हो सकता है खांसी आपकी ख़त्म ही हो जाए। ये करो, क्योंकि 1 महीने से खांसी नहीं है तो वैसे चेकअप करा लो। जो 1 महीना खांसी रह जाए, कहीं टीबी भी ना बन रही हो, एक बार चेकअप कराने में कोई नुकसान नहीं होता, तो ये देखवा लो। क्योंकि 1 महीना खांसी रहना गलत बात है। और नहीं तो फिर हमारे डॉक्टरों से पूरा संपर्क करके इसका पूरा कोर्स मंगा लेंगे तो अच्छा रहेगा। और हर्बल टी आप पियो अगर बार बार किसी को खांसी होती है तो, क्योंकि हर्बल टी वो कफ को ही तो मेल्ट करने का काम करती है और बहुत अच्छा काम करती है, तो उससे बहुत अच्छा इलाज मिलेगा। खांसी के रोगों के लिए तो बहुत ही सहायक सिद्ध होती है।